अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डेयरी फार्मिंग इन पाकिस्तान फेसबुक और यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है, गर्मियों के मौसम में जानवर का दूध बढ़ाने का नुस्खा लेके आया हूँ। इंशाल्लाह इस नुस्खे से आपके जानवर का दूध बढ़ेगा। उसको जनाब बेहतरीन एनर्जी मिलेगी, ताकत मिलेगी उसको, जिससे वो जानवर दूध भी बढ़ाएगा। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक आपने मुकम्मल देखना है, ताकि आपको मुकम्मल वीडियो की समझ आ सके। अगर वीडियो अच्छी लगे, इसको लाइक, कमेंट और शेयर भी आपने लाजमी करना है। आइए दोस्तों, चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। इस नुस्खे में पड़ने वाले जो अज्जा हैं वो आप नोट फरमा लें। सबसे पहले गंदम का दलिया आपने ले लेना है 1 किलो। उसके बाद तारा मीरा का दलिया ले लेना है आपने 50 ग्राम। मीठा सोडा आपने ले लेना है 20 से 30 ग्राम। और उसके बाद मिनरल मिक्सचर आपने ले लेना है 100 ग्राम। सरसों का ऑयल आपने ले लेना है 100 ग्राम। अब इस नुस्खे को बनाने का तरीकाकार ये है कि गंदम के दलिए को पहले 3 से 4 घंटे पानी में भिगो दें, ताकि वो नरम हो जाए, गल जाए। उसके बाद आपने इसको चूल्हे पे, बर्तन में चूल्हे पे चढ़ा के पकाना है। ठीक है, वो फिर आसानी से गल जाएगा, नरम हो जाएगा। तो फिर जानवर को हजम करने के लिए भी जो है ना फिर आसानी हो जाती है जरा। उसमें फिर आपने तारा मीरा भी डाल देना है और सरसों का ऑयल भी डाल देना है। मिनरल मिक्सचर और मीठा सोडा आपने सबसे एंड में शामिल करना है, जब वो पक जाएगा, जब आप चूल्हे से उतारेंगे, नॉर्मल टेम्परेचर पे जब हो जाएगा, तो फिर आपने ये दोनों चीजें उसमें मिक्स करनी है। और रात के वक्त ये अपने जानवर को आपने इस्तेमाल करवाना है। पहले 3-4 दिन लगातार इस्तेमाल करवाएं। ठीक है, जो आपके जानवर दूध कम कर गए हैं, दूध पर नहीं आ रहे, पहले 3-4 दिन लगातार इस्तेमाल करवाएं। उसके बाद हफ्ते में 1 या 2 बार ये नुस्खा आप इस्तेमाल करें। 2 बार इस्तेमाल करवाएं तो ज्यादा बेहतर होगा, ज्यादा बेहतरीन नतीजे आपको मिलेंगे। एक बात आपने याद रखनी है, बाकी आप जो चीजें इस्तेमाल करवा रहे हैं, सरसों का ऑयल इस्तेमाल करवा रहे हैं, मीठा सोडा इस्तेमाल करवा रहे हैं, मिनरल मिक्सर इस्तेमाल करवा रहे हैं, ये आपने पूरा हफ्ता या पूरा महीना उसी बाकायदगी से इस्तेमाल करवाना है। ठीक है, जिस दिन ये आप ये नुस्खा इस्तेमाल करवाएंगे, उस दिन आप ये चीजें बेशक ना इस्तेमाल करवाएं, वो इस नुस्खे में आप शामिल कर दें। ठीक है, कुछ दोस्त करते ही हैं कि वो बस हफ्ते में 2 बार ये चीजें देते हैं, तो वो जो रोजाना की बेस पे चीजें दे रहे होते हैं उसको छोड़ देते हैं। तो ये आपने ये गलती नहीं करनी। दूध वाले जानवर को सरसों का ऑयल, मिनरल मिक्सचर, मीठा सोडा, ये चीजें आपने बाकायदगी से देनी होती हैं। तब जाके वो आपको अच्छा दूध देता है, अच्छा रिजल्ट आपको देता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसको आगे लाजमी शेयर कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।